चिंगारी है, नारी शक्ति का ये अपमान, नारी शक्ति का ये अपमान। भारत मात्र एक ऐसा देश है जो महिलाओं को देवी के रूप में पूजा किया जाता है। यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 18 तारीख रात 8:30 बजे उन्होंने जो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए जो कहा था वह पूरा देश पूरा दुनिया देखा था। और महिला भारत के अंदर महिला माँ दुर्गा के रूप में जानी जाती है, माँ सरस्वती के रूप में जानी जाती है। माँ लक्ष्मी होती है तो माँ लक्ष्मी आती है। जब बुद्धि की जरूरत होती है तो माँ सरस्वती के पास जाना पड़ता है, और जब शक्ति की जरूरत होती है तो माँ दुर्गा के पास जाना पड़ता है। कांग्रेसियों के पास तीनों नहीं है, इसीलिए आज कांग्रेस समाप्त हो चुका है, क्योंकि महिलाओं का सम्मान इन्होंने कभी नहीं किया है और आज कांग्रेस का हाल ऐसा हो गया है। मैं माननीय देवेंद्र जी के नेतृत्व में कहना चाहता हूं, महिला सशक्तिकरण भारत माता की। कांग्रेस ने माफी नहीं मांगी, विरोधी पार्टियों ने अगर माफी नहीं मांगी तो इसी तरह हम आंदोलन करते रहेंगे, क्योंकि महिलाओं की सशक्तिकरण की बात है, महिलाओं के आगे बढ़ाने की बात है कांग्रेस। और यहीं पे इतनी मैं बातों को अपने विराम देता हूं और यहीं पे इसका समापन करता हूं। भारत माता की, भारत माता की।